हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। तो इंटरनेशनल कैबिन क्रू डे के अवसर पर हमारी कंपनी ने हमें गुडीज़ दी थी। तो मैं आपको दिखाती हूँ क्या क्या था इसमें। तो सबसे पहले पाउच था। इस पाउच में ये एयर इंडिया एक्सप्रेस का ये नेम टैग टाइप था कुछ, और इसमें ये फ्लाई एज यू आर का बैच, जो कि बहुत क्यूट था, मुझे बहुत अच्छा लगा और बहुत ही सुंदर भी था। उसके बाद ये छोटी सी डायरी थी हमारे गुडी बैग में। आप देख सकते हैं ये ऐसी डायरी थी जिसपे फ्लाई एज यू आर लिखा था। तो ये सारी चीज़ें हमें इंटरनेशनल कैबिन क्रू डे पे दी गई थी कंपनी की तरफ से। सो दैट वाज इट अबाउट दिस वीडियो। टेक केयर ऑफ योरसेल्व्स, बाय बाय।